तीन अवस्थाएं नाम एप्पोळुदु इयेसुवै रक्षकराय एट्टुकोंडोमो अब जिस वक्त यीशु को हमारे उद्धारकर्ता के तौर स्वीकार किया हो ज्ञान स्नानम पेट्टु परिशुद्धावीन वरत्ते पेट्टुकोंडोमो और जिस वक्त हम बपतिस्मा प्राप्त कर पवित्र आत्मा का वरदान को हासिल किया हो अप्पोळुदु रक्षिक्कप्पट्टोम एंदु सोल्लला तब हम कह सकते हम उद्धार पाए हैं அடுத்ததாக நாம் தொடர்ந்து ஒவ்வொரு நாளும் ரட்சிப்பில் வளர்ந்து கொண்டே வருகிறோம் அகலா தின் பிரதிதின் ஹம் உத்தார் மே படுதே ஆ ரஹே ஹே ரட்சிக்கப்பட்டு கொண்டே இருக்கிறோம் என்று சொல்லலாம் ஆப் ஜிசே ஹம் கே சக்தே கி உத்தார் ஹமாரி ஜாரி ஹே இயேசு வரும் பொழுது இயேசு கே ஆகமன் மே நாம் இந்த பூமியில இருந்தே ரட்சிக்கப்பட்டு விடுவோம் ஹம் இஸ் தர்த்தி சே உத்தார் பிராப்த் கர் லேங்கே நம்முடைய ரட்சிப்பு அன்றைக்கு நிறைவேறும் ஒஸ் தின் ஹமாரி உத்தார் பூரி ஹோ ஜாயேகி அது மட்டும் நம்முடைய ரட்சிப்பு நிறைவேற பிரயாசப்பட வேண்டும் என்று பைபிள் சொல்லுகிறது ஆப் பைபிள் பத்தலாதி ஹே வருகிறது हमारा उद्धार पूरा होने का समय वक्त निकट आ चुका है இந்த இரவு அந்த ரட்சிப்பை குறித்து நாம் தியானிக்கலாம் आज रात उस उद्धार के बारे में मनन करें முதலாவதாக पहला संगीतम 49:9 சொல்லுகிறது भजन संहिता 49 का 9 बतलाती है அவர்களுடைய ஆத்துமா மீட்பு மிகவும் அருமையாய் இருக்கிறது उनके प्राण का उद्धार बहुत ही अनमोल है அது ஒருபோதும் முடியாது और जिसकी समाप्ति कभी नहीं होती இங்க ஆத்துமா மீட்பு என்ற வார்த்தையை பார்க்கிறோம் यहां पर एक शब्द को हम देखते हैं जहां पर प्राण का उद्धार लिखा है संगीतकारன் சொல்கிறார் ஆத்துமா மீட்கப்படுவது ரொம்ப கடினம் भजनकार कहता है प्राण का मुक्ति होना बहुत ही कठिन है ஒருபோதும் முடியாது और कभी होती नहीं குறிப்பிட்ட நபர்களை பற்றி சொல்கிறார் और कुछ निर्धारित व्यक्ति के बारे में कहता है ஆனால் முடியாததை முடியச் செய்கிறவர் ஆண்டவர் இயேசு கிறிஸ்து हमारा प्रभु यीशु मसीह असंभव को संभव करता है முழு மனுகுலத்தின் ஆத்துமா மீட்புக்காக அவர் சிலுவையிலே செய்து முடித்தார் सारे मानव जाति के प्राण के उद्धार के लिए उसने क्रूस पर पूरा किया ஆத்துமா மீட்பு प्राण की मुक्ति பாருங்கள் நம்முடைய மனிதன் என்று சொல்லுகிறவனுக்கு மூன்று பகுதி இருக்கிறது देखिए जिसे हम इंसान कहते हैं उस इंसान में तीन भागे होती है ஆவி இருக்கிறது जिसका आत्मा है ஆத்துமா இருக்கிறது जिसका प्राण है அதோடு கூட அவருடைய சரீரம் இருக்கு और उसके साथ उसके लिए शरीर भी है ஆவி ஆத்மா சரீரம் என்ற மூன்று பகுதிகளை கொண்டவர் மனிதன் और इंसान वो है जिसमें आत्मा प्राण शरीर ये तीनों चीज उपलब्ध है இதிலே ஆத்மா என்று சொல்வதை பார்க்கும் பொழுது और इनमें से जब हम प्राण कहते हैं அதுக்குள் மூன்று பகுதிகள் இருக்கு उसमें भी तीन हिस्सा है சிந்தனை சித்தம் உணர்ச்சி सोच महसूस और विचार हम சிந்திக்கிறோம் हम सोचते हैं நாம் உணர்கிறோம் நாம் மெசேஜ் करते हैं நாம் நம்முடைய சித்தத்தின்படி தீர்மானம் எடுக்கிறோம் और हमारे विचार के मुताबिक निर्णय लेते हैं இது மூன்றும் எங்கே நடக்கிறது ये तीनों कहां पर होता है ஆத்மாவில் நடக்கிறது हमारे प्राण में होता है ஆத்மா அந்த சரீரத்தை விட்டு போயிருச்சுனா अगर ये प्राण शरीर से अगर छूट जाए அப்புறம் அந்த சரீரத்துல சிந்திக்க முடியாது तो उसके शरीर उसके बाद शरीर में हम सोच नहीं सकते உணர முடியாது उसके बाद हम महसूस नहीं कर पाएंगे தீர்மானம் எடுக்க முடியாது उसके बाद हम फैसला नहीं कर पाएंगे அப்ப அந்த செயல் எல்லாம் ஆத்மாவிலே தான் நடந்து கொண்டிருக்கு तो ये तमाम काम हमारे प्राण में होते हैं हालेलुया हालेलुया सो அந்த ஆத்துமாவை குறித்து முதலாவது प्राण के बारे में देखेंगे நம்முடைய மகாபரிய ரட்சிப்பின் முதல் பகுதி ஆத்துமா மீட்பு हमारा इस महा उद्धार के पहला हिस्सा है प्राण के उद्धार இந்த ஆத்துமாவை மீட்கபடியாக இந்த प्राण को छुड़ाने हेतु என்ன இந்த சிந்தனை சித்தம் உணர்ச்சி அப்படியே பாவத்திலே விழுந்து போய் क्योंकि ये सोच विचार महसूस सब पाप में गिर गए சாத்தானுடைய அதிகாரத்துக்குள் போய் விட்டார் சாத்தான் के अधिकार के वश में चला गया இந்த ஆத்மா அப்படியே இருந்ததென்றால் அது பாதாளத்துக்கு நியமிக்கப்பட்ட अगर इस प्रकार यह प्राण अगर इसी प्रकार होगी तो नरक के लिए नियुक्त है अब इन आत्मा वही पाप से मीटक वेंडो इसलिए इस प्राण को पाप से हालेलुया यीशु क्रिस्त सिलुवे में ऐरिना पड़ुदु यीशु मसीह जब क्रूस पर चढ़े यीशु सिलुवे में मरित पड़ुदु या किसी प्रकार को देवन यीशु ने मेल वैता परमेश्वर ने यीशु मसीह पर रख दिया अरे और ये चढ़ता जिसे वह ग्रहण कर लिया मुरई जपम पड़ीना और तीन बार उसने प्रार्थना की द पात्र नहीं के गुडमनाल नहीं के यदि ये कटोरा दूर हो जाए तो दूर हो जाए ये बड़ी सुनार क्यों उस प्रकार कहा तो बारम अवलो भयंकर मान क्योंकि वो जो बहुत ही कठिन बोझ अरे तले ही वेट पे पड़ता था और जिसे उसके सिर पर रखा गया अरे ये तो पड़ा उसने ग्रहण कर लिया तलवार सिलवाई के नेराय पोल अब तलवार सिलवाई की ओर गया मनुकुल के पाप भार को चुमंद कोंड पोल मानव जाति के तमाम बोझ पाप को उठा कर ले गया अरे सिलवाई ले चुमंद तीर्था और जिसे क्रूस पर उठा लिया हालेलुया हालेलुया
பழைய ஏற்பாட்டில் ஒரு சம்பவம் உண்டு. உங்களுக்காக நியமிக்கப்பட்ட ஆட்டுக்குட்டியை கொண்டு வந்தது. அது அர்த்தம் என்ன? முழு தேசத்தினுடைய பாவத்தையும் அநேகருக்காக ஒரு ஆடு பலியாக்கப்படுகிற நிகழ்ச்சி. அதே போலதான் இயேசு கிறிஸ்து சிலுவையில் மரித்தார். முழு ஆதாமின் சந்ததியுடைய பாவத்தை ஏற்றுக் கொண்டார். அதுதான் கெட்சமனையில் வைத்து நடந்தது. முழு சமாதான கேடுகளை, பாடுகளை, துன்பங்களை எல்லாரையும் சேர்த்து சுமந்தார். பாவத்தையும் பாவத்தின் விளைவுகளை சிலுவையில் அவர் ரத்தம் சிந்தி மறித்த பொழுது அந்த ரத்தத்தை தேவன் பார்த்து அன்று முதல் இன்று வரை மக்களுடைய பாவங்களை மன்னித்துக் கொண்டே இருக்கிறார். எல்லா மனிதருக்கும் ஒரே பலி, அதுதான் இயேசு சிலுவையில் செய்த பலி. அந்த பலியினால் தான் நாம் மீட்கப்படுகிறோம். இயேசு கிறிஸ்துவின் ரத்தம் சகல பாவங்களை நீக்கி நம்மை சுத்திகரிக்கிறது. ஒன்று யோவான் 1:7 வண்ணமாய் சொல்லுகிறது. இயேசுவின் ரத்தம் மட்டுமே ஆத்மாவை சுத்திகரிக்க முடியும், பயனுடைய வாழ்வை சுத்திகரிக்க முடியும், வஸ்திரங்களை சுத்திகரிக்க எத்தனையோ சோப்புகள் வைத்திருக்கிறோம், சரீரத்தை சுத்திகரிக்க பொருட்கள் வைத்திருக்கிறோம், எத்தனையோ பொருட்களை சுத்திகரிக்க எத்தனையோ விதமான பொருட்களை வைத்திருக்கிறோம். மனிதனுக்குள்ள இருக்கிற ஆத்மா சுத்திகரிக்கப்பட வேண்டும் என்றால் அதற்கு இயேசுவின் ரத்தம் மட்டுமே முடியும். ஹல்லேலூயா. இயேசுவின் ரத்தம் சிந்தப்பட்ட பிறகு மிருகங்களுடைய ரத்தம் தேவையில்லை, பறவைகளுடைய பலி தேவையில்லை, எந்த ஒரு பலியும் தேவையில்லை. எல்லாவற்றுக்கும் மேல மேன்மையான பலியாக இயேசு பலியிடப்பட்டு விட்டார். அதனால் தான் அதோடு மற்ற வழிமுறைகள் நிறுத்தப்பட்டன. கேட்கிற சகோதரனே, சகோதரியே, உன்னுடைய பாவத்திலிருந்து நீ விடுதலை அடைவதற்காக, உன்னுடைய சாபத்திலிருந்து விடுதலை அடைவதற்காக, உன்னுடைய வியாதியிலிருந்து விடுவிக்கப்படுவதற்காக, தலைமுறை தலைமுறையாக நீ சந்திக்கிற பிரச்சனையிலிருந்து விடுதலை பெறுவதற்காக, நீ ஒரு பலி செலுத்த தேவையில்லை, நீ அந்த கஷ்டத்தை நீ சுமக்க தேவையும் இல்லை. சகோதரனே, சகோதரியே, உனக்காக இயேசு அதை சுமந்து தீர்த்தார். இயேசு சுமந்ததை நீ மறுபடியும் ஏன் சுமக்க வேண்டும்? ராத்திரி நீ இயேசுவை விசுவாசிக்க கூடும் என்றால், இயேசுவை நோக்கி ஆம் நீர்தான் என் ரட்சகர் என்று சொல்ல முடியும் என்றால், பாவங்களை மன்னிக்க இயேசு வல்லவராக இருக்கிறார். இது இலவசமாய் கிடைக்கிற பாக்கியம். நீ உன்னுடைய பாவத்தை சுமந்து தீர்க்க தேவையில்லை, அதற்காக நீ பணம் செலவு பண்ண தேவையில்லை,
रक्षकर्ता कोई आवश्यकता नहीं ओवर इडमाय तेडी ओडा वेंडी आवश्यक इल्ले और जिस के रंग में हर जगह पर जाने का कोई आवश्यक अदरका नी कठिन काम पन्ना वेंडी आवश्यक इल्ले और जिस के रंग में कोई भी कठिन काम करने का आवश्यकता नहीं उन शरीर से नी काय पड़ता वेंडी आवश्यक इल्ले जिसके लिए तुम अपने शरीर में चोट पहुंचाने का आवश्यकता नहीं सिद्ध तो पा विचार करो यीशु ने काय विषय मुड़ी कर दिया यीशु मसीह तुम्हारे लिए कर चुका है यीशु ने विश्वास किया यीशु मसीह पर यदि तुम विश्वास करते हो यह आवश्यकता है रक्षित होए विडले பெற்றுக்கொள்ளலாம் आज मुफ्त में तुम्हें छुटकारा प्राप्त की जाएगी உலகத்தில் பாவத்தை மன்னிக்க இயேசு ஒருவருக்கு அதிகாரம் இருக்கிறது जी हां इस संसार में पाप से क्षमा देने के लिए केवल अधिकार प्रभु यीशु मसीह के पास है வேறென்றால் அனைவருடைய பாவங்களுக்காக இயேசு மட்டுமே மரித்தார் क्योंकि हम सभी के पाप के लिए केवल प्रभु यीशु मसीह मरा होगा नाली मुड़ चेंदा तीसरा दिन जीवता இன்னும் ஜீவிக்கிறா आज भी जिंदा है அந்த இயேசு கிறிஸ்துவின் பாவங்களை மன்னிப்பார் இயேசு मसीह तुम्हारे पापों को क्षमा करेगा पाप मन्नी के पड़े बोल दे जब तुम्हारे पाप की क्षमा प्राप्त हो गई थोड़े के बारे साप मुरी अड़ी के पड़ा तब तुम्हारे पीछे पड़ने वाले श्राप माफी जाएगी उन्हें तो चली रखा आने के व्याधि के उन्हें मिट्टू वाली पो तब तुम्हारे शरीर के तमाम बीमारी तुमसे दूर हो जाएगी उन्हें कट्टी बोट रखकर धारित सोना मने मिटा दलो अब तुम्हें एक बंधन में रखने वाले सारे कंगाल की बंधन टूट जाएंगे वाल के लिए तेरा समाधान केड़ के बॉडी पो तुम्हारे जीवन के शांति की सारी विनाशता हट जाएगी उन्हें लिए तेरा विश्वास के अधिकार मने मिटा दलो पो तुम पर प्रभावित दुष्ट आत्मा के अधिकार सारे टूट जाएंगे वाल के लिए महाबलीय विडले के तुम्हारे जीवन में बहुत बड़े आजाद तुम्हें प्राप्त होगी यीशु इंद्र को पड़ा रहे आप कारण है कि यीशु यीशु ने विडिविक के वाला वर्ग में विश्वास किया और विश्वास करना चाहिए कि ये यीशु तुम्हें छुड़ाने के लिए सामर्थ्य है यीशु ने नीर यह पावन गले यम सुमंद तीर्थी और कहना कि यीशु तुमने मेरे तमाम पापों को उठा लिया यह पावन गले यम के मन्नी मांडव रहे हे प्रभु मेरे तमाम पाप का मेरे लिए क्षमा कर अनेक पावन गले चेदिर करे हे प्रभु मैंने वार्ते சிந்தனையிலும் நோக்கங்களிலும் பாவம் இருக்கிறது அனைத்து பாவங்களுக்காக தான் இயேசு சிலுவையில் அடிக்கப்பட்டார் என்னில் பாவம் இல்லை என்று நீ சொல்ல முடியாது हम அனைவருமே பிறக்கும் பொழுதே பாவிகளாக தான் வந்திருக்கிறோம் हम सभी के जन्म के दौरान हम पापी हैं ஆதாம் ஏவாள் முதல் மனிதன் எப்பொழுது பாவம் செய்தானோ அப்பொழுது மனுக்குலம் முழுவதும் பாவத்தில் விழுந்து விட்டது और जिस वक्त ஆதாம் ஹவா जब प्रथम मनुष्य ने पाप किया तब से पाप संसार में प्रवेश कर दिया மனிதனாய் பிறந்த அனைவருக்கும் இயேசு மூலம் வருகிற இரட்சிப்பு தேவை इसलिए मानव जाति में जितने भी जन्म हुए उन सभी के लिए यीशु मसीह का वचन मिलने वाला उद्धार आवश्यकता है मेरे गिरकर सहोदर ने यीशु को नौकी पा मेरी बातों को सुनने वाले भाई यीशु मसीह की ओर ताक दो वार्ते केट ने यीशु को अपने உள்ளத்தில் ஏற்றுக்கொள்வாய் என்று சொன்னார் मेरे वचन को सुनकर तेरे दिल में अगर प्रभु यीशु मसीह को स्वीकार कर ले यीशु को अपना आंडवर और रक्षकरमाय ஏற்றுக்கொள்வாய் என்று சொன்னார் अगर तू प्रभु यीशु मसीह को अपना प्रभु और अपना उद्धारकर्ता के रूप स्वीकार कर लेगा वार्ते ने तेड़ी கொண்டிருந்த நிம்மதி இன்றைக் கொண்டு கிடைக்கும் तो तेरे जीवन में जिस शांति की तलाश में है वो शांति आज तुम्हें दी जाएगी वार्ते ने तेरे परीक्षणगण मार तेरे जीवन के तमाम समस्या दूर हो जाएंगी तेरे कष्ट मेरे मन में अगल तेरे बंधन और तेरे तमाम तकलीफ दूर हो जाएंगी यीशु के नाम में बेटा यीशु तेरे प्राण को छुड़ाए हालेलुया हालेलुया இந்த ஆத்தும ரட்சிப்பு ये प्राण का उद्धार இதை குறித்து நாம் சற்று விரிவாய் பார்ப்போம் जिसके बारे में जरा सा हम स्पष्ट देखेंगे நம்முடைய ஆத்துமா இயேசுவின் இரத்தத்தால் மீட்கப்படும்போது जब हमारे प्राण प्रभु यीशु मसीह के लहू से छुड़ाया जाता है நமக்குள்ளே ஐந்து விதமான மாற்றங்கள் நடைபெறுகிறது हमारे भीतर में पांच प्रकार के परिवर्तन होते हैं அதாவது நமக்கு நம்மை சிருஷ்டித்த தேவனுக்கு நடுவில் ஒரு ஐந்து மாற்றங்கள் சம்பவிக்கின்றன யானே हमारे और हमारे सृजनहार पहला நாம் தேவனுக்கு முன்பாக நீதிகரிக்கப்படுகிறோம் ஜஸ்டிஃபிகேஷன் சுகரா हासिल करने के पश्चात இனி குற்றவாளி அல்ல अब उसके बाद हम गुनहगार नहीं அது நீதிகரிக்கப்பட்டு விட்டது हमारे गुनाह तमाम हटा दी गई இது நமக்கு வருகிற முதல் பெரிய மாற்றம் और ये परिवर्तन जो पहला हमें प्राप्त होती है रोमर के लिए निरूपम रोमियों का पत्री 8 ஆம் அதிகாரம் 33 ஆம் வசனம் ஆத்மா அத்தியாயம் 33 ஆம் பாகம்
தேவன் தெரிந்து கொண்டவர்கள் மேல் குற்றம் சாட்டுகிறவன் யார்? தேவனே அவர்களை நீதிமான்களாக்குகிறவர். परमेश्वर के चुने हुए पर दोष कौन लगाएगा? परमेश्वर ही है जो उनको धर्मी ठहराने वाला है. देवन तेरिंदु कोंड पुल्लेगल परमेश्वर के चुने हुए संतान. देवन यीशु क्रिस्तुविन रक्तत्तिन मूलम अवर्गले मीट्टु कोल्लुगरा. परमेश्वर यीशु मसीह के लहू से उन्हें छुड़ा लेते हैं. अपनम अवर्गले नीतिमानगलाय माच्चुगरा. इस प्रकार उन्हें धर्मी बनाते हैं. इदि अवर्गल मेल यारुम कुत्तम सुमत्त मुडियादु. अब इसके बाद उन पर कोई भी दोष नहीं लगा सकते. பலவித கெட்ட காரியங்கள் செய்தவர்கள் பாவங்கள் புரிந்தவர்கள் அக்கிரமம் செய்தவர்கள் அவர்கள் இயேசுவின் இரத்தத்தால் மீட்கப்படும் பொழுது அவர்கள் மேல் இருந்த அனைத்து குற்றங்களும் மன்னிக்கப்படுகின்றன. நீதிமானாய் மாற்றப்படுகிறார்கள். அப்புறம் சாத்தான் வந்து அவர்களை குற்றவாளியும் சொல்ல முடியாது. மனிதர்கள் வந்து அவர்களை குற்றவாளியும் அப்புறம் சொல்ல முடியாது. சொன்னாலும் தேவன் அதை ஏற்றுக்கொள்ள மாட்டார். அந்த பாவங்கள் தேவனுக்கு தெரியும். அவரே குமாரனாக இயேசு சிந்தின ரத்தத்தினால் அதை மன்னித்திருக்கிறார். இதுதான் நீதிமான்களாக்கப்படுதல். இயேசுவின் ரத்தத்தால் நீதிமான்களாக்கப்பட்டிருக்கிறோம். ரோமர் 5:9 சொல்லுகிறது, நாம் அவருடைய ரத்தத்தினாலே நீதிமான்களாக்கப்பட்டிருக்க கோபாக்கினைக்கு நீங்களாக அவராலே நாம் ரட்சிக்கப்படுவது அதிக நிச்சயமாமே. எனவே இந்த குற்றவாளி நீதிமானாய் மாற்றப்படுகிற ஒரு அழகிய சம்பவம் நடக்கிறது. அறையப்படுவதற்கான விசாரணையில் இருக்கும் போது விடுவிக்க சித்தமாயிருந்தார். ஆனால் இந்த பிரதான ஆசாரியரும் அந்த மத சம்பந்தமான ஆட்களும் அதை விடுகிறதா இல்லை. அப்போது பிலாத்து ஒரு திட்டத்தை கொண்டு வந்தார். பயங்கரமான ஒரு குற்றவாளியாக பரபாசை கொண்டு வந்து ஒரு பக்கம் நிறுத்தினார். இன்னொரு பக்கம் இயேசு கிறிஸ்துவை நிறுத்தினார். மக்களை பார்த்து கேட்டார், பண்டிகை தோறும் ஒருவரை விடுதலை பண்ணுவது எனக்கு இயல்பாக இருக்கிறது அல்லவா? இப்ப சொல்லுங்க, இவங்க ரெண்டு பேர்ல யாரை நாம் விடுதலை பண்ண வேண்டும்? அப்ப பிலாத்து நினைத்தார், மக்கள் கண்டிப்பா பரபாசை கேட்க மாட்டாங்க. ஏன்னா பரபாஸ் ஊருக்குள்ள போனோம்னா கொலை நடக்கும், கொள்ளை நடக்கும், எல்லாம் நடக்கும். ஒரு மனிதனுக்கும் நிம்மதியா வாழ முடியாது. ஊருக்குள்ள போனா வியாதியஸ்தருக்கு சுகம் கிடைக்கும், பிசாசுகளை துரத்துவார், எல்லாருக்கும் விடுதலை சந்தோஷம் உண்டா. மக்கள் சிந்திக்கிறதுக்கு முன்னாடி பிரதான ஆசாரியர்கள் பின்னாலிருந்து தூண்டி விட ஆரம்பிக்கிறாங்க. பின்னால குழப்பத்தை பண்ணிக்கிட்டே இருப்பாங்க.
निकलता पीछे में होकर परेशान उत्पन्न कर और इसी प्रकार उन दिन में भी किया गया இப்பொழுது பரபாஸ் விடுதலை ஆக அப்ப பரபாஸ் கி ரிஹாய் ஹோ கயி இயேசு சிலுவைக்கு போகிறார் அப்ப இயேசு மசீஹ் க்ரூஸ் பர் கயா பரபாஸ் போயிருக்க வேண்டிய சிலுவை ஆர் வோ க்ரூஸ் தா ஜஹா பர் பரபாஸ் ஜானா தா இப்ப இயேசு போகிறார் லேக்கின் அப்ப இயேசு மசீஹ் கயா பரபாஸ் வீட்டுக்கு போறார் அப்ப பரபாஸ் கர் லவுட் கயா அந்த பரபாஸ் நினைச்சிருப்பா வோ பரபாஸ் நே சோச்சா ஹோகா ஆ இன்னைக்கு சிலுவையில அடிக்கப்பட்டு செத்துறேன் ஆஜ் முஜே க்ரூஸ் பர் மர்னா தா எனக்கு பதிலாக இயேசு சிலுவைக்கு போனார் லேக்கின் மேரே பதிலே மே பிரபு இயேசு மசீஹ் க்ரூஸ் பர் கயா அதனால் நான் இன்றைக்கு விடுதலையாகி ஊருக்குள்ள வந்திருக்கிறேன் இஸ்லே ஆஜ் மேரி ரிஹாய் ஹுயி ஆர் மே காவ் மே பிரவேஷ் கியா பரபாஸ் என்ற குற்றவாளி பரபாஸ் நாம் கா தோஷி எப்படி இன்றைக்கு நீதிமானாக்கப்பட்டான் ஆஜ் கிஸ் பிரகார் தர்மி பனாயா கயா அவனுடைய குற்றத்துக்காக இயேசு சிலுவையில் அறையப்படுகிறது ஜி ஹா உஸ்கே குணா கலே பிரபு இயேசு மசீஹ் கா க்ரூஸ் பர் சடா தியே அந்த ரகசியத்தினாலே ஆர் இஸ் பேத் கே காரண இவன் விடுதலையாகி போகிறது ஏ சுட்டரா ஹாசில் கியா இதே தான் நமக்கு நடக்கும் ஆர் யஹி ஹே அமர சாத்வி அல்லேலூயா நாம செய்த பாவங்களுக்காக அமரே கியே ஹுவே பாபம் கே லியே நாம தான் சாகணும் हमें मरना है நம்மள தான் சிலுவையில் அடிக்கணும் हमें क्रूस पर चढ़ाना है நம்ம தான் பாதாளத்துக்கு போணும் हमें अधोलोक में जाना है அக்கினி கடலுக்கு போணும் आज की झील में जाना है ஆனால் இந்த வேதனை அனைத்து இயேசு நமக்காய் சுமந்தார் परंतु इन सारे दुखों को प्रभु यीशु मसीह हमारे लिए सह लिया हम अभी விசுவாசிப்பதனால் हम उसे विश्वास करने के कारण என் பாவங்கள் இயேசு சுமந்து தீர்த்து விட்டார் मेरे पापों को यीशु मसीह उठा लिया तो विश्वास से हम आरिके பண்ணினோம் और इसलिए हमने विश्वास की कबूल की பாவம் பண்ணி போய் இயேசுவுடத்தில் கேட்டு பெற்று और पाप की क्षमा को यीशु मसीह से मांगकर हम हासिल किया इन्हीं नाम को जवाली है अब हम दोषी नहीं ये पाप तो यीशु मन्नीता मेरे पाप को यीशु ने समाप्त कर दिया अनाव नीति उल्लवा क्योंकि वो धर्मी है अंद पाप तो कुल तंडने अमरे यीशु मन्नी बिटा ये हमारे पाप के बदले में दंड वो उठा लिया हालेलुया हालेलुया एक राजा इंदारा एक राजा थे ரொம்ப நீதி உள்ளவர் बहुत ही धर्मी थे சட்டத்தை அப்படியே அவர் நிறைவேற்றுவார் और कानून को पालन करते थे ஒரு நாள் அவருடைய சொந்த குமாரன் இளவரசனை குற்றசாட்டி கொண்டு நிறுத்தினாங்க ஏன் उसके उसके बेटे को युवराज को दोषी ठहराए அந்த குற்றத்தை பார்க்கும் பொழுது அவருடைய சட்டப்படி அவனுக்கு மரண தண்டனை விதிக்க வேண்டும் और जब उस पर दोष लगा दिया गया तब कानून के मुताबिक उसे मृत्यु का दंड देना था उन्होंने राजा அவனுக்கு மரண தண்டனை விதித்தார் तुरंत राजा ने उसे मृत्यु की सजा दे दी मंत्री எல்லாம் எழும்பினாங்க அப்ப மந்திரி सब खड़े हो गए செய்ய கூடாது ऐसा मत करना राजा அதுக்கு விடவே இல்லை लेकिन राजा ने नहीं छोड़ा சட்டம் சட்டம் தான் நீதி நீதி தான் कानून कानून है धर्म धर्म है அப்படியே அந்த இளவரசனுக்கு தூக்கு தண்டனை விதிக்கப்பட்டது और इसी प्रकार वो युवराज के लिए फांसी की सजा दी गई குறிப்பிட்ட நாள் அதிகாலை வேளையிலே அவனை கைதியின் வஸ்திரத்தோடு அப்படியே தூக்கு மேடையில் கொண்டு நிறுத்தி இருக்காங்க और निर्धारित समय में बड़ी भोर में उसे कैदी के कपड़े के साथ फांसी की फंदा के सामने ले जाकर खड़ा कर दिया எல்லாம் ஆயத்தமாய் இருக்கிறது अब सब कुछ तैयार था கடைசியாக ராஜா வந்து கட்டளை கொடுக்க வேண்டும் இவனை தூக்கிலிட வேண்டும் ஆகிய சிறு एक ही बाकी था कि राजा आकर हुकुम देना था कि अब इसे फांसी में छड़ा दो அப்பொழுது ராஜா ராஜவஸ்திரம் தரித்து கடந்து வந்தார் तब राजा ने राजा का वस्त्र पहनकर நேராக மகன் பக்கத்திலே போய் நின்றார் और अपना उस बेटे के सामने बगल में गया அவருடைய கைதியின் வஸ்திரத்தை கழற்றி தான் அணிந்து और उसके कैदी का उस वस्त्र को निकालकर वह स्वयं पहन लिया अपने राजवस्त्र को अवनु को उड़तना और अपना राजकीय वस्त्र निकालकर अपने बेटे को पहनाया मकले बात तो सुना और प्रजा को देखकर कहा इवन संज पाप के इवन के मरण दंड नहीं इसके किए हुए पाप के लिए इसके लिए मृत्यु की दंड है अंद दंड ने पड़ नाम ये चुक गए लेकिन अब उसके दंड को मैं स्वीकार कर लेता हूं मैं दंड के पड़वे और मैं दंड पालूंगा ये मगन விடுதலையாக்கப்படும் और मेरे बेटे को रिहाई ये देता यीशु नमकाग से यही काम तो प्रभु यीशु मसीह ने हमारे लिए भी किया हालेलुया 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 ये करिए और बाकीम देखिए क्या ही बड़ी सौभाग्य मेरे पापों के नाम दंडित पड़ा वेंडो मेरे पापों के कारण मुझे दंड मिलना था अंदर दंड ने यीशु सुमंदा लेकिन मेरे दंड को प्रभु यीशु मसीह ने उठा लिया हालेलुया हालेलुया लेना नीति இருக்காது பாத்தீங்களா नहीं तो धर्म नहीं होती है हरि உள்ளவன் बुद्धिमान पूछेंगे नहीं वो तप से तुमने इतने सारे गुना किया है तप के दंड ना बंद तुम्हारे गुना के लिए दंड मिलना चाहिए अल्लाह में उन्हें बड़ी आंडव नीतिमान सोल मुड़ियो दंड दे बिना परमेश्वर तुम्हें धर्मी कैसे कह सकता है अम्मा ना चीज पाप के दंड ना बंद जी हाँ मैंने किया हुआ पाप के लिए दंड है ना और व्यास लेकिन एक फर्क है ना सुमकर बदल ये सुमकर मैं उठाने के बदले में यीशु मसीह
अनुभव अनिधन अनिमे झगड़ा पाव नाशम आना वि मोबाइल शामिल वार्त कड़सिल पार्क अब कुछ
उसे हैरान कर दिया अपनी अंदर चिंतने अवल को दिख पोट और इस प्रकार उसके अंदर ये सोच को बो डाला इतना चिंतना कौन सी विचार फल का साप्ता अगर इस फल को तू खाएगी देवन बोल मारी तू परमेश्वर के समान बन जाएगी इतना बड़ी आस है ये वाले देखिए हवा के अंदर क्या ही बड़ी लालच है देवन बोल मारना कि परमेश्वर के समान बनने का लालच इवन குள்ள இருந்த பாவம் और ये जो चीज है उसके अंदर होने का पाप सर्व वल्लभ को पावे मैं सर्वशक्तिमान का बराबर ही बनूंगा बराबर तो लोग आराधना कूट तो लोग कार रहे और दहिने और के आराधना लगे विराजमान होंगे ये पूरी तरह लूसीफर नहीं था और इसी प्रकार लूसीफर ने सोचा अदनाल दाम देव ने तुम दाढ़ी तो गिले करना पड़ता और जिस कारण परमेश्वर के ओर से मार गिरा कर गिरा दिया अरे पाप तो ही और उसी पाप को मनुष्य को लपोटा मनुष्य के अंदर डाल दिया अब पुटी तो कंबल पड़नी चाहिए वे किले और किसी को पकड़ करके जबरदस्ती नहीं करता सॉफ्टवेयर इंस्टॉल पंटे कूला पेड़ वापस और जिस प्रकार एक सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करके चले जाते हैं और आधे पहले से ही आरंभ उसके बाद वो सॉफ्टवेयर काम करने लगता है ये दान पाप में के सॉफ्टवेयर यही है पाप नाम के सॉफ्टवेयर எல்லா மனுஷர்களுக்கும் இந்த வேலை செய்து கொண்டே இருக்கிறது சப்பி மனுஷ்ய के अंदर ये चीज कार्य करता है அடிமை படுத்துகிறது और उन्हें गुलामी में रखता है நிறைய கெட்ட பழக்கத்துக்கு நிறைய பேர் அடிமையா இருக்காங்க आज बहुत सारे लोग बहुत सारे बुरी विषय का गुलामी इनको इन कई स्मार्टफोन ले वालों में वंदित ची अब देखिए आजकल पूरे दुनिया मुट्ठी भर के स्मार्टफोन में आ गया ये और पक्को नरेय नन्मे के लगले गिर कर दे और एक तरफ से बहुत सारी भलाई भी है आना अनेक टीमें के लिए रिकर लेकिन कई सारे बुराई भी है बम्बा नाम केयरफुल आर के बैंड इसलिए अब बॉडी सावधानी से रहना है चिंता पड़ेंगे अगले पलकरांग देखिए बच्चे इसी के आदत में पल रहे हैं पेट्रोल के ரொம்ப ஈஸியா இருக்கு आजकल माता-पिता के लिए बहुत ही आसान है पुल्ला अलगा और वीडियो फोटो कहीं ले बोलते रहते हैं जैसे मान लीजिए बच्चे रोने लगे तो एक वीडियो छाल करके उनके हाथ में दे देते हैं पुल्ला साफ रहना और वीडियो फोटो तो उठ रहा अगर बच्चे को खाना खिलाना है तो एक वीडियो छाल करके उनके हाथ में दे देते हैं ये ना पढ़ के कूट करेंगे सिखाते कौन आप ही सिखाते हैं अभी कंडलां कट बो उनके आंख बिगड़ जाता है वो ओली तरह आंखों क्योंकि इसमें रोशनी है சின்ன குழந்தைகள் கண்களுக்கு ரொம்ப மோசம் और ये जो किरण है बच्चों की आंखों के लिए बहुत ही बुराई चीज है परिवार के लोगों अपनी ताकत और बड़ों के लिए भी है तो गिरट पुलों का तो पता नहीं ना अगर अंधेरा में बैठकर देखते हैं शीघ्र करना गिरट पुल जैसे आज बिगड़ जाएगा सुमा आदि अधिक हम नहीं रहा तो बात इतनी रंगा अगर मान लीजिए ज्यादा देर हम देखते हैं अन्य लेकर दिया उन्टा कर तो आंख में प्रभाव असर पड़ता है इन्हीं इधर वर्ग कुड़ी स्टफ पर लाइन ना रख दे और यहाँ से जो कुछ माल दिखता है क्या दिखता है ये बैंडा का विषय निकम्मा चीजें इधर लम मोड़े गुले ये सारी चीज हमारे बेजा में घुस जाती है और बेजा को बर्बाद कर देते हैं फिर बच्चे कहां से पढ़ेंगे अदाल एवरी करेक्ट वेले से वापस फिर वो व्यक्ति कहां से काम करेंगे इतना நல்ல சிந்தனை அவனுக்குள்ள வர முடியும் और कौन से अच्छे विचार उनके मन में जा सकता है तन्मय கெடுத்து அறிவை கெடுத்து आंख को बर्बाद कर दिया विचार को बर्बाद कर दिया आदिकरी जीवित मुळसुं கெடுத்து आत्मिक जीवन को भी नष्ट कर சலன பாருங்கள் कुछ लोग सोचते हैं நான் கெட்டதோன பார்க்க மாட்டேன் मैंने बुरी बात कभी नहीं देखी सही ना ஒத்துக் கொள்கிறேன் ठीक है मैं सहमत हूं அன எவ்வளவு நேரத்தை அதுல வீணடிக்கிறீங்க लेकिन कितना समय को आप इसमें बर्बाद करते हैं கெட்டதோன பார்க்கல आपने बुराई चीज नहीं देखा अरे பாராட்டறோம் ठीक है हम स्वागत करते हैं அட வீணா நேரம் போயிடுது लेकिन आपके समय को बर्बाद करते हैं காலத்தை பிரயோஜனப்படுத்திக் கொள்ள வேண்டிய நபர் அல்லவா समय का इस्तेमाल करने वाला व्यक्ति हो जब நேரம் இதுல வீணா போகுதே तुम्हारा प्रार्थना का समय इसके कारण बर्बाद होता है बाइबल படிக்கிற நேரத்தை இது சாப்பிடுது तुम्हारा बाइबल पढ़ने का समय को ये खा लेता है का வேலை குறித்து உங்க திட்டங்களை குறித்து சிந்திக்கிற நேரத்தை இது கெடுத்து விடுகிறது तुम्हारा मार्ग के विषय तुम्हारे नौकरी के बारे में सोचने का समय को ये बर्बाद कर देता है இதுக்கு மேல और इससे இதுல நிறைய கேம்ஸ் வருது इसमें बहुत सारे खेल भी हैं हम तो गेम्स ले लेकिन अरे वे आदमी में पड़ रहे हैं बहुत सारे लोग इन गेमों का गुलाम में फंसे हैं बहुत चंगड़ा बहुत ही परेशान की बात है मनीदर गला ना पा रहे हैं बड़े बड़े लोगों को मैंने देखा हूं फ्लाइट ले ट्रेन ले यात्रा பண்ணும் போது फ्लाइट के यात्रा के दौरान रेलगाड़ी के यात्रा के दौरान और पता बड़े बिजनेसमैन आकर पर व्यक्ति को देखा तो बहुत बड़ा व्यवसायी तो होंगे उनका मित्र लेकिन बैठ करके गाड़ी पर बैठने में आराम कर रहा और जैसे गाड़ी रवाना होती तो इनका छाल भी हो गया कोई शहर रवर के दूर गेम लाड़ी के और गाड़ी पहुंचने तक कुछ ना कुछ गेम में व्यस्त रहते हैं लगा मैं भी पहुंच रहा देखिए संसार कहां दौड़ रहा है और बिजनेस का पड़ा है वो व्यक्ति फलाना कुछ काम के लिए जा रहा है अब ये वंडी दे कुर्ते तिटमटा वेंडा और अपने काम के प्रति योजना बनाना
चाहिए लेकिन उनकी मकसद उनकी विचार था वो व्यर्थ हो गया सर कुछ ना तूंगी रेस्ट इलामे इन यात्रा ठीक है यात्रा के दौरान थोड़ी देर आराम कर सकता है नींद मार सकते हैं ये तो एक गुलामी है तमिलनाडु में और समय और सही वन एक बार एक संदेश खबर आया और अम्मा और ताई இந்த மாதிரி வீடியோ கேம்ஸ் விளையாடிட்டு இருக்கும் போது அடிமப்படுத்தி வைக்கிறது அடிமை பாவத்திலிருந்து நீங்கள் விடுதலை ஆக்கப்பட்டு நீதிக்கு அடிமைகள் ஆனீர்கள் இந்த வசனம் அந்த விடுதலை குறித்து அழகாய் சொல்லுகிறது பாவத்திலிருந்து விடுதலை ஆக்கப்பட்டு நீதிக்கு அடிமைகள் ஆனீர்கள் 22 வசனம் நீங்க பாவத்திலிருந்து விடுதலை ஆக்கப்பட்டு தேவனுக்கு அடிமைகள் ஆனீர்கள் இதுதான் நமக்குள் வர வேண்டிய மாற்றம் எந்த ஒரு பாவத்தில எந்த ஒரு தேவையில்லாத ஒரு பழக்க வழக்கத்துல நம்ம அடிமைப்பட்டிருக்கிறோமோ அதிலிருந்து விடுதலை பெற்று நீதிக்கு அடிமையாகணும் தேவனுக்கு அடிமையாகணும் அப்ப நம்ம நல்ல வழியில நடக்க முடியும் இதுதான் இயேசுவின் ரத்தத்தால் மீட்கப்படும் பொழுது நடக்கிறது நம்ம எல்லா அடிமை தினத்திலிருந்து விடுவிக்கிறார் ரத்தம் நம்மை நீதிமானாக்குகிறது இரண்டாவது இயேசுவின் ரத்தம் நம்மை அடிமை தினத்திலிருந்து விடுதலை ஆக்குகிறது ஒருவனை குறித்து பாட்டுக்கிறோம் அந்த காலத்தில் அடிமை தனங்கள் இருந்தன அவருக்கு அடிமையாக இருந்தார் அடிமை தனம் தாங்க முடியாமல் ஓடி போய்விட்டார் சரித்திரத்தை அவர் புரிந்து கொண்டார் பிளவோன்றது ஓடி வந்தவன் திரும்ப
மீட்கப்பட்டுள்ளது.
நம்மை பாவத்தில் அடிமை தனத்திலிருந்து மீட்டெடுக்கிறார் அந்த ரட்சிப்பிலே நமக்கு ஒரு பெரிய மீட்பு கிடைத்தது ஒரு மன்னிப்பு நமக்கு கிடைத்திருக்கிறது நீதிமான்களாக்கப்பட்டிருக்கிறோம் நாம வந்து மீட்கப்பட்டிருக்கிறோம் நாம் மன்னிக்கப்பட்டிருக்கிறோம் இதெல்லாம் அந்த ரட்சிப்பு ஆத்ம ரட்சிப்பு கிடைத்த அன்றைக்கு நமக்கு வந்த மாற்றம் பாவத்துக்காக நீ ஒண்ணும் செய்ய பாவத்தின் நீ சுமந்து தீர்க்க வேண்டாம் எந்த புண்ணிய யாத்திரையிலும் போக வேண்டாம் பாவத்துக்காக எந்த பணமும் செலவு பண்ணாலும் செய்ய வேண்டாம் நானும் பாவங்களை நம்பிப்பேன் உங்களை பார்த்து சொல்லுகிறவா அவருடைய கிருபையின் ஐஸ்வர்யத்தின்படியே இவருடைய ரத்தத்தினாலே பாவ மன்னிப்பாக மீட்பு இவருக்குள் நமக்கு உண்டாயிருக்கிறது அவருடைய கிருபையினாலே பதினெட்டாம் அதிகாரத்தில் நிலைமை அந்த முழு கடனை அவனுக்கு பதினாயிரம் தாளந்து கடன் ரத்து பண்ணப்பட்டது மன்னிப்பை பெற்றிருக்கிறார் வருகிற வழியிலே ஒரு குறிப்பிட்ட நபர் எதிர்பார்க்கிறார் அந்த நபர் இவங்கிட்ட 100 வெள்ளி கடன் வாங்கிக்கிறார் விஷயம் ராஜாவுடைய மன்னிப்பு வாங்கிட்டு வர்றான் வழியில போய் கொஞ்சம் பணம் கடன் கட்டவன இருக்குறான் ரத்து பண்ண கடன் திருப்பி வைத்தாலே உபாசிக்கிறவங்க கையில் மன்னிப்பு
மன்னிப்பு அருளும்
पाप मार से उदर हम सामुतिरमो मानी कुलारलो पाप मार से उदर हम सामुतिरमो அவர் இந்த பக்தன் தேவனை பார்த்து பாடுகிறார் அதுவரே பாவங்களெல்லாம் நீ மன்னிச்சீங்களே உங்க உள்ளம் சமுத்திரமாப்பா மட்டும் என்ன ஆச்சரியமான ஒரு காரியம் மகாபுரிய நீங்கள் நீங்கள் எல்லா பாவ அடிமைத்தனத்திலிருந்து விடுதலையாக்கப்படுவீர்கள் அது மட்டுமல்ல சகல பாவங்களையும் இயேசு மன்னித்து விடுவீர்கள் ஒரு ஒப்புரவாகுதல் நடக்கிறது ஒரு ரிகன்சிலியேஷன் அங்கு தேவனோடு நம்மை இயேசு கிறிஸ்து ஒப்புரவாக்கினார் நாம் தேவனுக்கு சத்துருக்களாக இருந்தோம் ஆண்டவர் இயேசு நம்மை பிதாவோடு மறுபடியும் ஒப்புரவாக்கினார் நாம் தேவனுக்கு சத்துருக்களாய் இருக்கையில் நம் தேவனுக்கு சத்துருக்களாக இருந்தோம் ஆனால் அப்பொழுது இயேசு நமக்காய் சிலுவையில் மரிக்கப்படினாலே அந்த ரத்தத்தினால் வந்து மீட்பினார் நம் தேவனுக்கு ஒப்புரவாக்கப்பட்டோம் இது நாம் ரட்சிக்கப்படும் பொழுது நடக்கிறது தேவனுக்கு விரோதமாக இருந்தவர்கள் தேவனுடைய பிள்ளைகளால் மாறுகிறார் ஒருமுறை தமஸ்கு என்ற பட்டணத்துக்கு நேராக போய்கொண்டிருந்தார் கிறிஸ்தவர்களை அடித்து துன்புறுத்த வேண்டும் என்று போனார் வழியிலே பகலில் மத்தியான வேளையிலே இயேசு அவனுக்கு தரிசனமானார் அந்த இயேசுவே ஆண்டவர் என்பதை அவன் அறிந்து கொண்டார் ஏசு
मसीह ही प्रभु है। यीशु क्रिस्तु के नाम अर्पणिका यीशु मसीह के लिए मैंने जीवन का सौंप दिया। यीशु के रक्त द्वारा मैंने रक्षा पाई बंदा यीशु के नाम से प्राप्त होने वाले तू दाता से यार शरण बेटा परशुद्ध आगे बेटा बपतिस्मा ले लिया पवित्र आत्मा से लिया क्रिस्तु के साक्षी आई मारी और मसीह का गवाह हमें इस रिवाज के मुताबिक पिता परमेश्वर ने ग्रहण किया
ஒரே நாள் கிடைச்சிடும் பிராண்ட் பெற்றுக் கொள்வது பாவம்
हमारी क्षमा प्राप्त करना उसके बाद आत्मा में उद्धार का मतलब जीव काल मनुष्य हमारे जिंदगी भर होती रहेगी हमारे आत्मा धनमय हमारे स्वभाव जिसमें परिवर्तन होता है जन्म24 घंटे में पानी में ही होता है। और सोट तनी कूड़ा
और इसी प्रकार पिघल पिघल कर उस द्रव में तैरने लगता है।
जाता है और दूसरे ने दांतों में छिप जाता है। और जैसे थोड़ी देर बीत जाए इधर रॉड में लगे रहता है ना मच्छर, तो इस रॉड में रहने वाले दांत अलग कोटिंग ये वो जो कोटिंग अब ये कोई आदत तो लग गई है जाकर के दूसरे ने दांतों में छिप जाता है। अब उड़बड़िया ना निकल रहा है लेकिन ये कार्य तुरंत नहीं होता, और फिर काल अलग अलग कर लेकिन कुछ समय के अंतराल है कुछ कुछ मांग ऐसे ऐसे इधर रॉड में बिट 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 ये रॉड को छोड़ छोड़ अंदर रॉड और सेंध सेंध वो रॉड के साथ मिल मिल कर और रॉड मुड़क मुड़क अंदर रॉड और सेंध आखिर एक समय अनेक बार पूरी तरह उस रॉड में छिप जाता है। सिस्टम आगे गए यही है पवित्र होना उलगम में मेरा रॉड नाम यहां पे पहुंच गया था। संसार के आने वाले दुनिया के आने वाले रॉड के साथ जुटे हुए हैं क्रिस्तु भी मीटपुक वाला परगे लेकिन अब मसीह के छुटकारा में प्रवेश होने के पश्चात कुंजम आए बेटे बेटे लगा रहा ऐसे ऐसे यहां से रिहाई प्राप्त कर रहा क्रिस्तु वाले रॉड उठा रहा और मसीह नाम के उस दातु के साथ जोड़ना है। यही लिंग प्रोसेस नमकुल्ला लगा है और ये कार्य प्रतिदिन हमारे साथ होते रहना है। परिशुद्धमागर உங்களுக்கு கிடைக்கும் பலன் और பவித்திரத்தை ही तुम्हें मिलने वाला है और मनुष्य अगले नाम से ला वे और जिंदगी भर में जिसमें हम गुजरना चाहिए वचन से पढ़ के पढ़ के वचन को पढ़ते पढ़ते लांगट बेलगन वचन सुन लो और जिन जिन बातों को छोड़ के वचन में सीखा है लांगट बेलगन के सुवोड से उन सारी बातों को छोड़ के मसीह के साथ जोड़ परिशुद्ध आमियाना में नमकुल तले रे एबुदल के लिए पढ़ी और पवित्र आत्मा जो भी प्रेरणा में दे रहे हो प्रेरणा के मुताबिक पवित्र मूं और जितना ज्यादा पवित्र कलीसिया की संगति में आप सहभागी होंगे उतना ही ज्यादा आपका पवित्रता प्राप्त होती जाएगी। परिशुद्ध समागम दल का बहुत ही भाई ये पवित्रता हमारे लिए बहुत ही अनिवार्य है। हालेलुया हालेलुया अन्य देवों के लोगों को तोड़ कर ले सकता और पराई देव देवताओं की संगति होनी नहीं चाहिए हमारे देवन जीवन क्योंकि हमारा परमेश्वर जीवित होता है और इसलिए पराइयों को छोड़कर जीवित परमेश्वर के साथ जुड़ना है। हालेलुया हालेलुया दुधमार कर रहे हैं कटकारी हम से रहो रोड़ा ऐक्य ले ले रखो और दोस्तों की संगति में गलत काम निभाने वालों की संगति में नहीं रहना है। हालेलुया अनुभव करो सबके साथ प्रेमपूर्ण रहना है रोडला सेंदा मेले में सही में क्योंकि हमारे काम तमाम उनके साथ मिलकर ही करना है। आई के भी मदद है लेकिन संगति अलग चीज होती है। हमारे आई के पिता और कुमारना यीशु और हमारा संगति पिता पुत्र एकमत के साथ है रक्षित पट्टा देव बोले और उद्धार पाए हुए परमेश्वर के जनता के साथ आई के हम के साथ है और संगति हमारी इनके साथ भी होना है। बड़े चटकाचार का पिता बोल रहा है और पुराने रीति रिवाज का पालन नहीं करना है बड़ी बाड़ी। और संसार की रिवाज है जो जो मत हो गए ये सब बिना उपयोग के है। सत्य के लिए इंग्लैंड बाइबल बोलता है शास्त्र के प्रति बदलती है कि मरे हुए वचन सोलाद कार्य में से जो होगा नहीं और जो वचन ने सिखाते हैं उन कामों पर नहीं करना अब इन्हें एक बेरे पर तो उन्हें छोड़कर हटना है। तो वो लोग जो उनके प्रपंच जो बेश ये संसार की बेश निकलो पैसा से पाती लाख
क्या आपने आजकल के फैशन को देखा? आजकल के फैशन से बात क्या? आजकल के कपड़ा पहनने के तरीका आपने देखा? ऐसा ही लगा पाती क्या? आजकल के बाल सजाने का तरीका आपने देखा है? कुछ अच्छा मार के सजा पाता है और कुछ ही लोग ऐसे सजाते देखने पर दुख होता है। चले रे लगा पाता कई स्थान पर देखिए और आम लोग नहीं पा रहे एक पुरुष खड़े देखे हैं कोट सूट बट्टा और मैं नहीं पा रहा और पूरी तरह कोट सूट पहनकर गंभीर खड़े देखे हैं और लेडी नहीं पा रहा है और उनके बगल में एक स्त्री खड़ी हुई है और चुचना इवड़ों लोग तो नहीं बोल रहा और एक छोटी सी कपड़ा पहन करके उनके सामने खड़ी हुई है शोर से सीधा मार रहा और सब शोर में बराबर बराबर सीधा मार अगर एक एक अड़चन देना है तो यही होता है बोला था कंसिस्टेंसी ये बड़ी बोई बोई बोल रही है संसार के विचार किस प्रकार चल रही है वेलिनाडर में कला लोगों पर काम बोई बोई नहीं और विकास के हाल तो विदेश के हाल तो बहुत ही बेहाल है ड्रेस में नमक और वाले लोग रखा है इसलिए कपड़े पहनने के मामले में हम चौकस निभा रहे हैं बाइबल का दूध तो दलील है क्योंकि पवित्र शास्त्र इसके पत्र में स्पष्ट बता आदि आगम 3 अधिकार उत्पत्ति की तीसरा अध्याय இவர்கள் நிர்வாணிகளாக இருக்க கூடாது ஆண்டவர் தோலோடைகளை பண்ணி கொடுத்து और परमेश्वर ने चमड़े के वस्त्र पहनाकर उन्हें बनाकर पहने ताकि वे नंगे न रहे नौकरी में उनका मकसद क्या है निर्वाण करना पड़ता है नंगापन दिखाई न दे इन्हें चला वस्त्र वडिवामय पे नौकरी में ना मेरा लेकिन आज कुछ कपड़ा इसी प्रकार बनाया जाता है ये भी नहीं तेरे को दादा आदत रही है जो चीज बाहर दिखना नहीं चाहिए उन्हें दिखाते हैं अब देव ने दिक्कत तो मारा ना दे देखिए ये परमेश्वर से योजना के खिलाफ है देव ने योजना तो किसके विरुद्ध कर रहा परमेश्वर तुझे पहनाना चाहता है उसने निर्वाण करना चाहता है लेकिन शैतान तुझे नंगा करना चाहता है लेकिन तू किस तरह करेगा बोल लगा का वस्त्र तरीके धन से कपड़ा पहनना चाहिए उपावंतल पढ़ी करो व्यवस्था विवरण में पढ़ते हैं 25 10 का 25 5 का ज्ञापक और मेरी याद में शायद 25 का 5 है आंगल वस्त्र तो पेंडल तरीके में ना पेंडल वस्त्र से आंगल तरीके में ना क्या है कि पुरुष के वस्त्र को महिला ना पहने और महिला के वस्त्र तो पुरुष न पहने ये बाइबल सुंदर बात है और ये जो शब्द बाइबल बताता है अल्लाह का नमक गिल पड़ जा इसलिए हम इस वाणी के आज्ञा पालन करना ही है हालेलुया हालेलुया तो ये पढ़ पढ़ के फिर रोल पढ़ के तीमोथी में पढ़ते हैं पत्रस में पढ़ते हैं तगदियान वस्त्र उड़ते हैं कि उचित वस्त्र पहनो ये देव पुल्ले के तगदी को वस्त्र तो उड़ और वही वस्त्र पहना जिससे और इस विषय में माता पिता और बच्चे सावधान रहना है सलाह भी करा है आप ये नहीं देने में मेरे दोस्तों इस प्रकार अपनी भी सुलंग बताया है आप इस प्रकार नहीं कहना उनका नाम और मालूम है क्योंकि मारले परमेश्वर ने सो बात की है नहीं यार अपने कातों ने वाली ले लेना था इसलिए तुम परमेश्वर से राहों पर चलना अच्छे में लोगों ने उन्हें ओपुट बात कर तो अपने आप को दूसरे के साथ तुलना ना करें नहीं विशेष क्योंकि तू विशेष है विशेष शिष्टा तू एक खास है देवनाम तेरे को बढ़ा तू परमेश्वर से सुना हुआ है परिशुद्ध संतति तू एक पवित्र संतान है क्योंकि परमेश्वर के आंखें इन सभी को देख रहा है और कंगले को मारे हुए होंद्र में उनके आंख से कोई छुपने नहीं सका अंतर मन वाई पर सुसमा है इसलिए परमेश्वर के सामने हम पवित्र होना चाहिए हालेलुया हालेलुया और वार्ता इधर से सुन और एक वचन मैं आपको कहना चाहता हूं मनु रूप मार्कपड़ रूपांतर किया जाना ट्रांसफॉर्मेशन रूपांतर किया जाना आदि में रक्षित के विषय में ये आत्मा के उद्धार के मामले में हमारे जीवन पर हमारे साथ होनी चाहिए दो
अनिवार्य चीज है सैंक्टिफिकेशन ट्रांसफॉर्मेशन परिशुद्धता आगमन मारुरूपम आगमन ये है पवित्र होना और दूसरा जो है रूपांतर होना मारुरूपम आगमन சொல்லும்போது जब हम कहते हैं रूपांतर होना உள்ளான மறுரூபம் ஏனே பிரியர் பந்தர் 2 கொரிந்தியர் 3:18 லே பார்க்கிறோம் दूसरा கொரிந்தியர் கிதாப் 3:18 में पढ़ते हैं இப்பொழுது கண்ணாடியில் பார்க்கிறது போல பார்த்து आप उस प्रकार देखते हैं जिस प्रकार आईना में देखते हैं सायला ताने और इस समानता में ही महिमा में महिमा अटैंदे महिमा पर महिमा प्राप्त करते हैं रूप बढ़ाइगो रूपांतर होते हैं हम यीशु में नेरेले पाकल हैं हम यीशु को प्रत्यक्ष में देखा कटाड़ी लो इमेज पाकर हमारी परंतु जिस प्रकार आईना में एक आकार को देखते हैं आवीले यीशु ही पाकर उस प्रकार हम आत्मा में यीशु को देखते हैं यीशु विशेष पुत्र किताब पूर्ण पुरुषार्थ करें पूर्ण स्वभाव कुछ लोग कहते हैं कि कुछ विषय ऐसी विषय है जो पाप साल में एक बार नया करना है। पर हमें देवों से अलग करने की जरूरत है। लेकिन परमेश्वर का समाधान तो हासिल करने का विषय है। डेली रिन्यू मंडे के अंदर। और प्रभु कहता है कि डेली प्रतिदिन नया करना चाहिए। आमीन।
நம்ம நினைக்கிறோம் ஞாயிற்றுக்கிழமை காலையில நம்ம கொஞ்சம் ட்ரை பண்ணி வரலாம் நல்ல மரூபங்கள் வர வேண்டும் உடல்நிலை சேர்ந்தவங்க மத்தியில் உள்ள பழக்க வழக்கத்தில் நல்ல மாற்றங்கள் வர வேண்டும் நமக்குள் வருகிற பத்னியோ முடியாது நடக்கையினாலே இன்னும் ஒரு ரட்சிப்பு நடக்க போகுது எட்டாம் அதிகாரம் 23வது வசனம் और
இங்கே சரீர மீட்பு என்ற வார்த்தையை படிக்கிறோம் यहां पर देह के छुटकारा का एक विषय हम पढ़ते हैं शरीर மீட்பாய் புத்திர சுவீகாரம் வருவதற்கு காத்திருந்து தவிக்கிறோம் और देह के छुटकारे की उस लेपालन रहना हक को हासिल करने के लिए हम तड़पते हैं अब यह மீட்பு இனிதா நடக்க போகுது यह छुटकारा अब भविष्य में होने जा रहा है हम காத்திருக்கிறோம் இதிலே हम बांट जोते हैं हालेलुया हालेलुया ஆத்மாவிலே இரட்சிக்கப்பட்டோம் प्राण ने उद्धार हासिल कर चुका है ஆவிலே இரட்சிப்படைந்து கொண்டிருக்கிறோம் ஆத்மா में हमारी उद्धार जारी है यीशु सहायक द्वारा अब यीशु आसमान में आएगा और இமை போடுதே और पल भर में यीशु குமாரின் தோளிலே முதலாவது எழுந்திருப்பார் அதிலே மரண குணம் पहले जीव लेंगे புதிய சரீரத்தோடு வந்து நிற்பார் और एक नया देह प्राप्त करने के लिए और இமை போடுதே एक पल भर में यीशु को வாழ்ந்து கொண்டிருக்கிறவர் மத்தியிலே जीने वाले எழுந்திருக்கப்பட்ட वे उठा लिए जाएंगे हमारा शरीर और पुत्र शरीर में आएगा हमारा देह भी रूपांतरित की जाएगी அதுதான் शरीर में मीटपु और ये है देह में छुटकारा वो आत्मा रक्षिकப்பட்டாலோ अब मान लीजिए पाप का उद्धार हो चुका है शरीर दुर्बलता में இருக்குது लेकिन शरीर में कमजोरी है याद இருக்குது बीमारी है मरण இருக்கு मृत्यु है எல்லாம் सब कुछ शरीर में कितना मीटपु शरीर में कौन सा छुटकारा मिला ஆனா சில அற்புதங்களை கர்த்தர் செய்கிறார் लेकिन हमारे परमेश्वर मुझे अद्भुत कार्य करता है गुणमान की शंगाई देता है अल्लाह इंदालों ये सब होने के शरीर सजदन नलमई ये शरीर की दशा है अंदर रचिकपड़ बनाने इतना नलम की दर्द पाने से पहले जो दशा थी वही दशा आज भी रचिकपड़ना ये भी व्याधि नहीं उड़ने लगा और चल रहा है ऐसा नहीं कि उद्धार पा लिया इसलिए अब शरीर में कोई बीमारी नहीं आएगी बीमारी क्या था चल रही है उद्धार पा लिया इसलिए ऐसा नहीं कि सर के शरीर में वृद्धि नहीं घटेगा इन शरीर की इन्हीं ना नहीं इस देह का उद्धार होने का बाकी है यही है तीसरी बार आत्मा में प्राण में चुके हैं आत्मा में स्वभाव में हमारी उद्धार जारी है यीशु वर में पड़े शरीर में छुटकी में हमारे देह में उद्धार प्राप्त कर लेंगे क्योंकि इस देह का उद्धार देने वाला उद्धार बन कराने वाला क्योंकि हमारे निवास स्थान स्वर्ग में शरीर मीटपु इसलिए देह में एक रूपांतर आवश्यक शरीर ये देह के साथ अटमोस्फियर इडम वाला और जहां तक ये एटमॉस्फेयर है वहां तक हम पहुंच सकते हैं फ्लाइट को ले यारी कुछ दूर हम पहुंच वाला विमान में चढ़कर थोड़ी दूर तक हम जा सकते हैं அதுக்கு மேல அந்த அந்த ஸ்பேஸ் என்று சொல்லுகிற இடத்துக்கு போணும்னா उसके बाद स्पेस यानी चांद में अगर प्रवेश करना है तो रॉकेट में जाना पड़ेगा और रॉकेट में போணும் रॉकेट में जाना है हमें मरुरूपम வேணும் तो हमें एक रूपांतर आवश्यकता है तल मुदल काल वर मोड़िடுவாங்க
क्या होना चाहिए, हमारे पैर से लेकर सिर तक हमें ढक देते हैं, ट्यूब எல்லாம் மாட்டிடுவாங்க और नल लगा देते हैं, और காஸ்மோநாட்ஸ் எல்லாம் பார்த்தா ஆஸ்ட்ரோநாட்ஸ் எல்லாம் பார்த்தா விரூபிய வித்தியாசமான ரூபத்துல இருப்பாங்க, ஆஸ்ட்ரோநாட்ஸ் को देखिए या उनके रूपीय आकार कुछ अलग ही हो जाता है, அப்ப நீ ஸ்பேஸ்க்கு போறதுக்கே உங்களுக்கு ஒரு சரீர மறுரூபம் தேவைப்படுது, तो अगर आपको चांद में प्रवेश करना है तो आपके साथ कुछ परिவர்த்தன ரூபாந்தர் की आवश्यकता है, ஆனா லாமோ நட்சத்திரங்கள் எல்லாம் தாண்டி பரலோகத்திலே குடி இருக்க போறோம், परंतु हम सब तारों को पार करते हुए स्वर्ग में पहुंचने जा रहे हैं, इसलिए हमारा इस शरीर में एक रूपांतर की आवश्यकता है, आदिदान शरीर मीट यही है देह की छुटकारा, हालेलुया हालेलुया, आत्मा मीट पे बच्चे वर्गों के अंदर का अधिकार क्यों, और जिनकी प्राण में उद्धार हो चुका है उस दिन उनके लिए यह प्राप्त होगी, आवी मीट पे सरिया कई कोंडे वर्गों के अंदर का अधिकार क्यों, और जो लोग आत्मा की छुटकारा को सही ढंग से पालन किए उनके लिए उस दिन वो छुटकारा प्राप्त होगी, मरुरूपमा की नमय तम्मोडे எடுத்து செல்லுவா, हमें रूपांतर करके अपने संग ले जाएगा, फिलिपियों 3:21 पढ़िए, फिलिपियों का पत्री 3:21 को पढ़िए, நம்முடைய அற்பமான சரீரத்தை தம்முடைய மகிமையான சரீரத்துக்கு ஒப்பாக மறுரூபப்படுத்துவார், எப்படி மறுபடுத்துவாராம், कैसे परमेश्वर रूपांतर करेगा, நம்முடைய அற்பமான இந்த சரீரத்தை, हमारे ये तुच्छ शरीर को, அழிந்து போகிற சரீரம், ये नाशवान शरीर को, தம்முடைய மகிமையான சரீரத்துக்கு ஒப்பாக, अपने तेजस्वी शरीर के मुताबिक, இயேசு கிறிஸ்துவின் சரீரத்துக்கு ஒப்பாக, ஏனே இயேசு மசீக शरीर के तुलना में, ஒரு இமைபொழுதில் மறுரூபமா, एक छुट्टी भर में रूपांतर करेगा, இயேசுக்கு முதல்ல சரீரம் கிடையாது, இயேசுக்கு पहला शरीर में ही है, और வார்த்தையா இருந்தா, वो वचन बनकर था, எப்பொழுது அவரை மனுஷ குமாரனாய் அனுப்பினாரோ, और जिस वक्त उसे मनुष्य का पुत्र बनाकर भेजा गया, அப்போ கன்னிமரியாளுடைய வயிற்றுக்குள்ள அவருக்கு ஒரு சரீரம் கொடுக்கப்பட்டது, तब कुंवारी मरियम के कोख में उसे एक देह दी गई, அந்த சரீரத்தோடு வாழ்ந்தார், और उस देह के साथ जीवन बिताया, அதே சரீரத்தை சிலுவையில் அறைஞ்சாங்க, और उसी शरीर के साथ क्रूस पर उसे चढ़ा दिए, அதத்தான் அடக்கம் பண்ணாங்க, और उसी शरीर को गाड़ दिए, மூன்றாம் நாளிலே, और तीसरा दिन में இயேசு உயிர்த்தெழுந்தார், இயேசு மசீஹ் ஜீ உட்டார், அந்த சரீரத்தோடு உயிர்த்தெழுந்தார், और उस शरीर के साथ जी उठा, अलग शरीर मात्र पड़ उठ, लेकिन वो शरीर का रूपांतर की गई थी, शरीर थोड़ा मन्निन तन में अपनी एड़के पड़ उठ, और शरीर का मिट्टी का स्वभाव हटा दी गए, विन्निन तन में यदि गुड़ आंदे, और स्वर्गीय स्वभाव दी गई, तो विन्निन तन में योड़ काटची गुड़ता, वो स्वर्गीय स्वभाव के साथ प्रकट हुआ, तो माँ बात सुन रहा है, तो माँ को देखकर कहा, नहीं नहीं तोट पार, तो मुझे छू कर देखना, मैं और आम भी अल्ले, मैं एक आत्मा नहीं हूँ, वाह निकाय इन लोग तोट पार, जी हाँ मेरे जख्म को छू करके देख, शरीर मेरे अंदर गिर कर, उसके लिए एक शरीर था, अब ये शरीर था, और वो वही शरीर था, रूप माही बटा, लेकिन वही शरीर थी जो रूपांतर की गई थी, माही में आड़ा इंदा शरीर, तेजस्वी शरीर, फिलिपियों 3:21 सोल कर, फिलिपियों का पत्र 3:21 में लिखा है, अवरुडे महिमयान शरीर तो को उपवा है, उसकी महिमामय शरीर के तुलना में, इंदा अर्पमान शरीर थे, हमारा इस तुच्छ शरीर को रूपांतर करेगा, व्याधीन சொல்லி சங்கடத்தோட வந்திருக்கீங்களா, क्या कोई भी बीमार के नाम से दुखी होकर आए हो, बलवीन और रब वयोधिपोन சொல்ல रहेங்களா, क्या कोई कहते हैं कि मैं बुजुर्ग हो गया हूँ, बहुत कमजोरी है, इन கொஞ்ச நாள் இந்த உலகத்துல, अब थोड़ी दिन इस दुनिया में, इधो சீக்கிரமாய் வருகிறேன் சொல்றா, क्योंकि वो कहता है कि मैं जल्दी आ रहा हूँ, வந்துட்டார்னா போதும், अगर आ गया तो काफी है, அப்புறம் व्याधியே இல்லாத शरीर, तब उसके बाद वो शरीर दे जाएगा, हालेलुया, मरना ऐसी दे दी जाएगी जिस पर कोई बीमारी, और ऐसी दे दी जाएगी जिस पर कोई उम्र ना हो, सदा सर्वदा यीशु के साथ जी सकते हैं, कहीं भी जाना है तो गाड़ी की जरूरत नहीं, विमान की जरूरत भी नहीं, अवर पूटपट्टन अरे गुले वंदटार, वो बंद किया हुआ कमरे में प्रवेश कर दिया, सुवरम तड़क मुड़िया कलर तड़क, जी हाँ ना कब्रस्तान रोक सकता ना कोई दीवार रोक सकती, शरीर तीन तन्मय आश्चर्य, क्योंकि वो देह का स्वभाव कुछ अलग ही है, शरीर अपनी और मीट पकाते रहते, इस शरीर के लिए इस प्रकार एक छुटकारा बढ़ जा रही है, मैं अपना संदेश को यहाँ पर रोक रहा हूँ, उद्धार कहता है, इधो शीघ्र आई वर, जी हाँ जल्दी आ रहा हूँ, नमक आत्म मीट पे
ஏற்படுத்தினார் உஸ்னே ஹமாரிலே ஹமாரே பிராண் கா உத்தார பிரதான் கியா ஹை கூட்டத்துல யார் இன்னும் அந்த ஆத்ம மீட்பை அடையலையோ அகர் இஸ் மண்டலி கே தௌரன் கோய் பி அப் தக் பிராண் மே உத்தார நீ பாயா ஹோ 5 நிமிடங்கள் நாம ஜெபிக்கும் போறோம் 1 5 மினிட் ஹம் பிரார்த்தனா கர்னே ஜா ரஹே ஹே பாவங்கள் எல்லாம் மன்னியும் கூப்பிடுங்க கஹோ கி யேசு மேரே பாப கோ ஷமா கீஜியே நீங்க அதுக்கு தான் ஜெபம் பண்ணணும் ஆஜ் இசி கே லே பிரார்த்தனா கர்னா ஹே யேசு பாவங்கள் மன்னிங்க கி யேசு மேரே பாப கோ ஷமா கீஜியே ரத்தத்தினால் என்னை கழுவுங்க பிரபு அப்னே லகு சே முஜே தோ டாலியே நான் இந்த முதல் முதல் பிள்ளையாய் நடப்பேன் பிரபு ஆஜ் சே மே தேரி சந்தான் பன்கர் ஜீவுங்க யேசு சொல்லி கூப்பிடுங்க ஆப் யஹி போல்கர் புகாரியே யேசு உங்களை சந்திப்பா யேசு ஆப்சே முலாகாத் கரே கூட்டத்தில் யேசு உங்களை சந்திப்பா யேசு மண்டலி கே தௌரன் யேசு ஆப்சே முலாகாத் கரேங்க உங்களுக்கு ஒரு பெரிய சந்தோஷம் உண்டா தப் ஆப்கே अंदर बहुत बड़ी कुशलता प्राप्त होगी यीशु के பாவங்களை மன்னித்தார்னு ஒரு நிச்சயத்தை உங்களுக்குள்ளே தருவா ஆப்கே பாப் கோ क्षमा करने का बड़ी निश्चयता को यीशु तुम्हें प्रदान करेगा मैं पापी ಅಲ್ಲ आपसे मैं पापी नहीं हूं यीशु ने பாவங்களை மன்னித்தா यीशु ने मेरे पापों को क्षमा कर दिया அது நீங்க உங்களுக்குள்ளே தருவா आज तुम्हें प्रदान करेगा उत्तम हृदयத்தோடு இயேசு நோக்கி கூப்பிடு आप अपने खरे मन के साथ यीशु को पुकारिए രക്ഷിക്കപ്പെട്ട பிள்ளைகள் और उद्धार पाए हुए प्रजा பரிசுத்தமாகதலுக்காய் இன்னைக்கு ஒரு சொட்டு கண்ணீராத உடனும் वे पवित्रता को पवित्रता के हासिल के लिए कम से कम एक बूंद आंसू बहाइए परिशुद्धता मिलामल ஒருவனும் தேவனை தரிசிப்பது क्योंकि पवित्रता बिना कोई भी परमेश्वर को देख नहीं सकता இத பத்தி அதிகமா நீங்க கவலைப்படணும் आप इस विषय में ज्यादा चिंता करना சும்மா பணம் இல்லையே பொருள் இல்லையே அதெல்லாம் பத்தி கவலைப்படாதீங்க पैसे धन ना होने के कारण चिंता नहीं करना நீங்க கவலைப்பட வேண்டியது பரிசுத்தத்துக்கா கவலைப்படணும் आप सिर्फ एक ही विषय के लिए चिंता करना है और वो विषय है पवित्रता அருரூபாடைகிறதுக்காக கவலைப்படணும் रूपांतर के विषय के लिए आप चिंतित होना அதிகமா ஜெபம் பண்ணணும் और इसी विषय के लिए आप ज्यादा प्रार्थना करना है இன்னைக்கு இப்போ நீங்க அதுக்காக தான் ஜெபணும் आज इस वक्त आप इसी के लिए प्रार्थना करना है எந்த சுபாவம் சரியில்லாம இருக்குது और कौन सी स्वभाव आपका सही नहीं ஆத்திர சுபாவம் இருக்குதா क्या आप धीरज नहीं कर पाते கோபம் இருக்குதா क्या आप गुस्सा करते हो इच्छा இருக்குதா क्या लालच है எரிச்சல் இருக்குதா क्या आपके अंदर जलन है இதெல்லாம் இப்ப அறிக்கை பண்ணணும் ये सारी बातों को आज कबूल करना है इतने वर्षों में அதல மாற்றம் வரல क्यों इतने सालों से परिवर्तन क्यों नहीं आया ஆண்டவரே தரந்து கொடுங்க मन खोल करके प्रभु के सामने दीजिए ஆண்டவரே அதல ஆசீர்வாதங்க ஆண்டவரே आत्मा परमेश्वर आप आ करके मंडराइए சரிபடுத்துங்க प्रभु आप मरम्मत कीजिए அப்படியே நீங்க கொடுத்து கொடுத்து தான் அவர் கிரியை செய்வார் आप जितना ज्यादा सौंपेंगे उतना ज्यादा परमेश्वर कार्य करेगा தரந்து கொடுங்க உள்ளத்தை தரந்து கொடுங்க अपने दिल को खोल करके दीजिए ஆவியிலே रक्षிப்பரட்டும் आपके आत्मा में उद्धार आने दीजिए शीघ्रமாய் வருகிறது क्योंकि वो जल्दी आ रहा है நமக்கு शरीर மீட்பு அருளி हमें देह में छुटकारा देकर हमें கொண்டு செல்லும் हमें अपने साथ ले जाएगा गाल पड़िडोमा क्या हम सब घुटना टेकेंगे कर्तरे नाम नोकी पारकलामा क्या हम परमेश्वर की ओर ताकेंगे எல்லாரும் கர்த்தரோடு ஜெபிங்க आइए सभी लोग मन लगा करके प्रार्थना कीजिए कर्तरे नोकी पार परमेश्वर की ओर देखिए हालेलुया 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 मुक्ति दिलाए यीशु नाम शांति दिलाए यीशु नाम बोलो मुक्ति दिलाए यीशु नाम शांति दिलाए यीशु नाम यीशु दया का बहता सागर यीशु दया का बहता सागर यीशु है दाता महा मुक्ति दिलाए यीशु नाम शांति दिलाए यीशु नाम मुक्ति दिलाए यीशु नाम शांति दिलाए यीशु नाम चरणी में तूने जन्म लिया यीशु चरणी में दिलाए सुना शांति दिलाए सुना मुक्ति दिलाए सुना शांति दिलाए सुना हम सबके पावन तुम हम सबके पावन यीशु को बलिदान Jesus, my Savior.
परिवर्तन के लिए क्रिया विश्वास तंग मे सर जबिक जहां पर आप तय रहे हो आश्चर्य आत्म रक्ष अरोत्र जबिकार्यमेश्वर आपकी ही महिमा हो। नाम के नाम से पिता। आमें। आमें।